जी अस्सलाम वालेकुम। कैसे जी मेरे तमाम दोस्त, ठीक है। अच्छा भाइयों, आज फिर से एक गुड न्यूज आप भाइयों के लिए है। फिर से एक गिव अवे का ऐलान करना चाहते हैं आप भाइयों के लिए, ठीक है। तो ये स्पेशल उस भाइयों के लिए जो भाई कहते हैं कि जमाल भाई हमारा इतना वो रेंज वगैरह नहीं है, तो भाइयों बिल्कुल बेफिक्र हो जाए, ठीक है। आउट ऑफ कंट्री अगर कोई भाई है या यहाँ पाकिस्तान में, सिर्फ इतना करना है कि कमेंट सेक्शन में अपना नाम और अपनी लोकेशन जस्ट ये लिखना है, ठीक है। मैं हूं जमाल फ्रॉम पेशावर से और मैं हूं जलाल। भाइयों आते हैं और पिट्स व्लॉग में आपको ये पपी दिखाते हैं। अभी ये पपी जो है ये फॉर सेल है। इसका क्वालिटी भी आपको चेक करवाएंगे, ठीक है। इसका कोड भी आपको चेक करवाएंगे। और ये है मेल पपी, 5 मंथ के, ब्लैक मार्क्स में, हैवी बोन हैवी स्ट्रक्चर जिसको बोलते हैं, ठीक है। भाइयों इसका जो कोड है, इसके जो बाल है वो और भी बढ़ेंगे, ठीक है। इसकी हाइट वगैरह अगर आप अभी से चेक कर सकते हैं, माशाल्लाह हाइट बहुत अच्छी हाइट है 5 मंथ के लिहाज से, ठीक है। भाइयों ये पपी जो है ये वैक्सीनेटेड है। इसका मदर जो फादर था वो पेडिग्री था, पिंक पेडिग्री था, ठीक है। ये पेडिग्री माँ बाप का बच्चा है। जिस मेरे भाई को भी चाहिए वो हमारे आईडी को लाइक करे, फॉलो करे और हमारे साथ कांटेक्ट करे, ठीक है। कांटेक्ट में बता देता हूं, कांटेक्ट नंबर 0310198898। जी भाइयों, तो आप देख सकते हैं हमारे पास अवेलेबल है 5 महीनों का एक्सट्रीम ब्लड लाइन का जो है ना ये मेल, ठीक है, जो कि प्रॉपर लॉन्ग कोटेड है, ब्लैक मास्क में, हैवी बोन है, हैवी स्ट्रक्चर है। दोस्तों ये है फॉर सेल। जो भी भाई इंटरेस्टेड हो वो कांटेक्ट करें हमारे नंबर्स पर। कांटेक्ट नंबर्स जो है ना वो बायो में भी मेंशन है और जमाल भाई ने जो है ना आपको वैसे भी बता दिया। तो दोस्तों आते हैं अपने जो है ना अपने वीडियो के बारे में। तो दोस्तों संडे को इंशाल्लाह 5 बजे एक दफा फिर हम आपको फ्री पपी गिव अवे दे रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ एक जो है ना कमेंट पे। लोग कहते हैं कि भाई एक कमेंट पे कौन जो है ना वो फ्री पपी जो है ना वो गिव अवे करते हैं। तो दोस्तों ये जो है ना पिट्स व्लॉग की टीम है। ये जो है ना ये खतरा ये जो है ना ये सिर्फ पिट्स व्लॉग ही जो है ना वो उठा सकता है। बाकी जो है ना देखें दोस्तों, इसकी आप क्वालिटी देखें, बहुत ही एक्सट्रीम, बहुत ही सुपर क्वालिटी की जो है ना ये मेल पप अवेलेबल है, ठीक है। एच एस की 5 मंथ डिलीवरी कार्गो अवेलेबल ऑल पाकिस्तानी व्यूअर्स। और गुड और सबसे मजे की बात यह है कि इसकी जो है ना वैक्सीनेशन भी जो है ना वो भी कंप्लीटेड है। तो दोस्तों कांटेक्ट करें और बाय करें ऐसे ही पपी, ठीक है जी। दोस्तों तो आप जो है ना इसकी क्वालिटी देख सकते हैं, ठीक है। अभी मैंने इसको चौंक पर लेकर आ गया हूँ क्योंकि बहुत ही ज्यादा गर्मी हो रही है, ठीक है। तो आप इसकी जो है ना ये टेल वगैरह दिखाएं भाई। ये देखें ये अभी 5 महीनों का है और टेल जो है ना बिल्कुल जमीन के साथ जो है ना वो अटैच है, ठीक है। और ब्लैक मास्क में, हैवी बोन है, हैवी स्ट्रक्चर है। बाकी जो है ना इंफॉर्मेशन जमाल भाई से लेते हैं कि इसकी डिलीवरी का क्या प्रोसीजर है और ये कहाँ तक हमारी डिलीवरी हो सकती है। जी भाइयों, तो डिलीवरी जो है वो ऑल ओवर पाकिस्तान अवेलेबल है, ठीक है। अगर कोई भाई हमारे यहाँ पेशावर विजिट करना चाहता है तो मोस्ट वेलकम। अगर विजिट नहीं कर सकते हैं तो भाइयों मुबारक हो, ऑल ओवर पाकिस्तान में ये पपी, ये खूबसूरत क्यूट सा पपी आपको मिल सकता है, ठीक है। अगर इसकी फेस की हम बात करें ना भाइयों, इसका फेस वगैरह आप चेक कर सकते हैं। इसको बोलते हैं ब्लैक फेस, ठीक है, ब्लैक मार्क्स। अगर दांतों की हम बात करें, ये दांत वगैरह आप चेक कर सकते हैं, माशाल्लाह बिल्कुल दूध के दांत है, ठीक है। इसके ये 5 मंथ के। अगर कोड की हम बात करें भाइयों, इसने कोड शेड किया हुआ है, ठीक है। कोड अभी इसके ऊपर पूरा नहीं है, पर वगैरह नहीं है। तीसरे नंबर पर आते हैं, इसका पंजा वगैरह मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये देखिए ये अभी 5 महीने का है और इसका पंजा आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको बोलते हैं डार्क पिगमेंटेशन, ठीक है। और लॉन्ग कोट, ब्लैक मार्क्स, टॉप क्वालिटी का मेल पपी, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ आपको मिलेगा पिट्स व्लॉग 04 में, ठीक है। तो भाइयों अगर कानों की हम बात करें तो कान भी माशाल्लाह आप चेक कर सकते हैं, बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही खूबसूरत कान है, ठीक है। अच्छा इसका ये चेक कर सकते हैं, कानों के पीछे ये बाल, इस तरह इसके बाल वगैरह पूरा शेड वगैरह आएगा, ठीक है। ये थोड़ा दिखाएं, ये बाल, ठीक है। माशाल्लाह ये बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही एक्सट्रीम क्वालिटी का जानवर इसने बनना है, ठीक है। अगर टेल की हम बात करें, ये जी टेल चेक करें, ठीक है। अगर ये कड़ा होता है तो बिल्कुल जमीन के साथ अटैच है और बिल्कुल सीधी और खूबसूरत टेल है, ठीक है। इसकी वो इस तरह टेल नहीं है, इसकी ये चीज नहीं है, ठीक है। ये बिल्कुल इस तरह नीचे रहती है, ठीक है। जर्मन शेफर्ड का ये खासियत होता है, ठीक है। ये जी चेक करें, माशाल्लाह। आवाज दे थोड़ा पीछे से, ये जी चेक कर सकते हैं, ठीक है, माशाल्लाह।
ये अभी इसके कान वगैरह चेक करें, ठीक है, आपको अंदाजा हो जाएगा इसके कान, ठीक है। ये जी चेक कर सकते हैं, इसको बोलते हैं डार्क पिगमेंटेशन में मेल पपी एज 5 मंथ, ठीक है। तो भाई वो राब्ता करें और ऐसे अच्छी और खूबसूरत पपी अपने लिए बाय करें, ठीक है। दूसरा नंबर ये, बस वो तो हमने आपको बता दिए कि इतवार के दिन 5 बजे, ठीक है, और गिव अवे होगा, ठीक है, एक गिफ्ट हम देंगे। तो भाई वो कमेंट्स में अपना नाम और लोकेशन वो जरूर लिखना है, ठीक है। हमने पहले भी गिफ्ट अल्हम्दुलिल्लाह दिए और इस दफा फिर संडे को क्या तारीख आता है, 10 तारीख को इंशाल्लाह शाम 5 बजे गिफ्टिंग होगा, ठीक है। तो लाइव टेलीकास्ट होगा भाइयों, जो भी भाई उधर लाइव में मौजूद होगा गिफ्ट जो है उसी भाई को मिलेगा, ठीक है। तो मैं तो कहता हूँ वीडियो को यहाँ पर ही खत्म करते, मिलेंगे इंशाल्लाह एक नेक्स्ट वीडियो में। हमें इजाजत दे, अपना बहुत बहुत ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज, वस्सलाम।